Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bless you, Jesus of Nazareth. We glorify your holy name. Hallelujah. Lord, we come into your presence through your shed blood on the cross. Hallelujah. And we give you praise, Lord. We give you honor. We give you glory, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you. Hallelujah. We bless you this evening, Lord, Jesus of Nazareth. We bless your name, Lord. Hallelujah. We magnify your name, Lord. Hallelujah. King of glory, we magnify your holy name. Hallelujah. Hallelujah. We exalt you, Lord. We exalt you. We exalt your name. Exalt your name. Exalt your name, Lord. Hallelujah. We exalt your name. Worship you. Magnify you. Glorify you, Jesus of Nazareth. Hallelujah. Sabko jai Yeshu Masih ki. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kal ka din ek special fasting hai. Wednesday ke liye. Aur kal agar aap 24 hours ki fasting kar sakein, toh bahut badhiya hoga. Aur hum prarthana karenge that the Lord will heal the sick and the Lord will deliver his people who are bound by forces of darkness. Hallelujah. It will be 24 hours, very, very peculiar, special fasting. We'll pray, worship, sing praises unto the Lord. Hallelujah. Dhanyavad ho Prabhu. Thank you, Jesus. Lord, we bless your name. Hum aapki mahima karte hain, Prabhu. Hallelujah. Hallelujah. Main ek bahut unique word aapke saath share karunga. Aur मैं आशा करता हूँ आप इस परमेश्वर के पैगाम को असिमिलेट कीजिए अपने अंदर. हालेलुया. और आपके अंदर जाके ये बहुत बड़ी बरकत का बायस बनेगा. हालेलुया. लॉर्ड, वी प्रेज यू दिस इवनिंग. वी ग्लोरीफाई यू. वी मैग्निफाई योर नेम, लॉर्ड. वी आस्क योर प्रेजेंस टू कम अपॉन अस. लॉर्ड, वी आस्क योर होली स्पिरिट टू मूव on this fellowship. Lord, this fellowship that we are having through airwaves, as people are congregating in India and in different nations of the world. Lord, let your Holy Spirit unite our hearts together, that we lift up our voice as one symphony that glorifies your name, Lord. Lord, that we are able to plug into the heavenly music and heavenly melody, and we sing what heaven sings. Lord, we do on the earth what heaven does, and we become the replica of heaven on the earth. Hallelujah. Aaj ki sham, Prabhu, tere atma ke dwara hamare sang baatein karna. Tere naam ko hum jalal dete hain, Khudaavand. Hallelujah. Yeshu Masih ke jalali naam mein. Amen. Maine aapko वो वचन बहुत बार बताया, मनोरा से दिखा के, जेनेसिस 1:1, बेरेशित 12, एलोहिम एत हशमायम वा एत हारिट्स. बहुत पावरफुल स्क्रिप्चर है. इन द बिगिनिंग गॉड क्रिएटेड द हेवन एंड द अर्थ. बहुत सिंपल लगता है, बट इट इज प्रोफाउंडली प्रोफाउंड. हालेलुया. क्या लिखा है? आदि में परमेश्वर ने पृथ्वी और आकाश की रचना की. हालेलुया. परमेश्वर ने बोला और ब्रह्मांड उत्पन्न किया. आपको मालूम, जेनेसिस 1:1 में बहुत पावरफुल वर्ड है, 12, बेरेशित 12. पहला वर्ड है बेरेशित, इन द बिगिनिंग. नेक्स्ट वर्ड इज 12. आपको मालूम 12 का मतलब क्या होता है? 12 का मतलब होता है टू क्रिएट, टू मेक फैक्ट. Bara is a very, very unique Hebrew word. And there is no equivalent to bara in any other language in the world. Bara ka asli matlab aapko malum kya hai? Bara ka original matlab hai to create out of nothing. Hallelujah. To create out of nothing. Parmeshwar ne brahmandon ko, ye jo universe hai, ye multi-dimensional universe hai. Science doesn't even know how many dimensions are in this universe, but this is certainly multi-dimensional universe.
God has the power to conceal one dimension and then the other dimension, then the other dimension. ये सारे यूनिवर्स आपको मालूम विज्ञान ओनली 7-8% जानता है इस यूनिवर्स के विषय में, बाकी विज्ञान को कुछ भी नहीं मालूम. इवन दो साइंस इज सो एडवांस, इवन दो स्पेस टेक्नोलॉजी इज सो एडवांस, येट मैन डज नॉट नो वट गॉड क्रिएटेड इन द बिगिनिंग. इट इज बियॉन्ड ह्यूमन कॉम्प्रीहेंशन. तो 12 का मतलब क्या है? 12 का मतलब है टू क्रिएट एवरीथिंग आउट ऑफ नथिंग. परमेश्वर को जब ब्रह्मांडों की रचना करनी थी, परमेश्वर को किसी एक्सक्यूज मी रॉ मटेरियल की जरूरत नहीं थी. गॉड नेवर नीडेड एनीथिंग टू क्रिएट द यूनिवर्स. परमेश्वर ने सिर्फ बोला और ब्रह्मांड उत्पन्न हो गए. हालेलुया. क्रिएटिंग एवरीथिंग आउट ऑफ नथिंग. मैं आपको तीन यूनिक वर्ड बताऊंगा जेनेसिस 1 और जेनेसिस 2 में जो यूज हुए हैं. एक वर्ड है 12 और दूसरा वर्ड है आसा. आसा और 12 और तीसरा वर्ड है यत्सार. ये बड़े यूनिक हिब्रू वर्ड्स हैं जो बाइबल में इस्तेमाल हुए, लेकिन हिंदी पंजाबी इंग्लिश में आपको इनका डीप मीनिंग नहीं पता लगेगा. हालेलुया. तो सुने अब ध्यान से. परमेश्वर ने सब कुछ बिना किसी एग्जिस्टिंग मटेरियल के उत्पन्न किया. गॉड क्रिएटेड जाइगेंटिक कॉम्प्लेक्स इंट्रिकेट ग्लोरियस अनफैदमेबल यूनिवर्स विदाउट एनी एग्जिस्टिंग बिल्डिंग ब्लॉक्स. देर वॉज नो बिल्डिंग ब्लॉक व्हेन गॉड बिगेन क्रिएटिंग द यूनिवर्स. There was no atom, there was no proton, there was no neutron. There was no DNA, there was no RNA. There was not even a single cell. Parmeshwar ne 12 kiya. Hallelujah. Hallelujah. Aapko malum? Genesis 1:1 mein Parmeshwar kya karta hai? 12 karta hai. Universe ko create karne ke liye. Something that you and I cannot do. हालेलुया. हम 12 नहीं कर सकते. मान लो मैं आपके घर में आता हूँ और आपने अपने घर में मुझे बहुत खूबसूरत चीज़ें दिखाते हो जो आपने बनाई हैं. आपने पेंटिंग्स बनाई हैं, आपने वास बनाया है जिसके अंदर फ्लावर्स रखे हुए हैं, ब्यूटीफुल वास. आप मुझे ये नहीं कह सकते कि आपने इस वास को क्रिएट किया है. You made the vase, but you never created the vase. आपको क्रिएट करने के लिए क्या करना पड़ता है? क्रिएट करने के लिए आपको 12 करना पड़ेगा. You have to create a vase out of nothing. तो 12 करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? आपको कहना पड़ेगा vase उत्पन्न हो जा, और वो गुलदस्ता रखने वाला पॉटरी वहाँ पे उत्पन्न हो जाए. लेकिन आप में और मुझ में ऐसा करने की कुवत शक्ति नहीं है. आपने वो जो वास बनाया, आप जो मुझे दिखा रहे हैं अपने घर में, वो आपने क्रिएट नहीं किया है, वो आपने मेक किया है. यू मेड इट, यू डिडंट डू 12. हालेलुया. 12 है. 12 क्या है? प्रोफाउंड हिब्रू वर्ड है. 12 का मीनिंग है टू स्पीक समथिंग into existence out of nothing so that the same thing is sustained by the source out of which is created and it returns back to the same source. ध्यान से सुने क्या मतलब है 12 का. एक्सक्यूज मी, 12 का मतलब है कोई चीज पैदा होती है बिना किसी बिल्डिंग ब्लॉक के, बिना किसी प्री एग्जिस्टिंग मटीरियल के. आप किसी चीज को उत्पन्न करते हो और वो चीज जो उत्पन्न होती है, जिस स्रोत से वो उत्पन्न होती है, वही स्रोत उसे सस्टेन करता है, जीवित रखता है, और वो चीज दोबारा उसी स्रोत में लौट जाती है. ध्यान से सुनिए मेरी बात फिर से. 12 क्या है? आप किसी चीज को क्रिएट करते हो बिना किसी एग्जिस्टिंग मटेरियल के,
और वो चीज़ क्रिएट होती है सुपरनेचुरली, फिर वो चीज़ सस्टेन की जाती है उसी स्रोत के द्वारा जिस स्रोत ने उसे उत्पन्न किया है, और इवेंचुअली वो चीज़ उसी स्रोत के अंदर विलीन हो जाती है। समझ रहे हैं मेरी बात? हालेलुया। आपको मालूम, अगर आप उत्पत्ति की पुस्तक पढ़ेंगे, बड़ी अद्भुत है जेनेसिस, बहुत अद्भुत है। अगर आप गहराई से उत्पत्ति को पढ़ेंगे, उत्पत्ति 1:11 मैं आपके लिए पहले पढ़ना चाहता हूँ, सुनिए ध्यान से। उत्पत्ति 1:11 यहाँ लिखा है, एंड गॉड सेड लेट अर्थ ब्रिंग फोर्थ ग्रास। अब देखें, इन द बिगिनिंग, जेनेसिस 1:1 में परमेश्वर ने 12 किया है। जब परमेश्वर ने 12 किया, परमेश्वर को किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है कुछ भी पैदा करने के लिए, वो कुछ भी बिना कुछ के भी पैदा करने की कुवत रखता है, इसलिए वो सृष्टा परमेश्वर है। परमेश्वर ने 12 किया, हालेलुया, 12 का मतलब क्रिएट किया, हेवन एंड द अर्थ, हालेलुया। ही इन इन बेरेशित 12, हशमायम बेरेशित 12, हशमायम बेरेशित 12 एत हशमायम वा एत हारेट्स। जो परमेश्वर ने आदि काल में पृथ्वी और आकाश को रच दिया, अब परमेश्वर उनसे बातें कर रहा है। देखिए उत्पत्ति 1:11 में परमेश्वर क्या कर रहा है, परमेश्वर पृथ्वी से बोल रहा है। यहाँ लिखा, गॉड सेड अन टू द अर्थ ब्रिंग फोर्थ ग्रास हर्ब्स यील्डिंग सीड एंड द फ्रूट यील्डिंग फ्रूट आफ्टर इट्स ओन काइंड हूज सीड इज इन इटसेल्फ अपॉन द अर्थ एंड इट वाज सो। परमेश्वर पृथ्वी से बोल रहा है, गॉड इज स्पीकिंग टू द अर्थ एंड गॉड इज कमेंडिंग द अर्थ, गॉड इज टेलिंग द अर्थ ब्रिंग आउट ऑफ यू ट्रीज, ब्रिंग आउट ऑफ यू प्लांट, ब्रिंग आउट ऑफ यू हर्ब्स, ब्रिंग आउट ऑफ यू फ्रूट बियरिंग ट्रीज, लेट देयर बी सीड ऑन द इनसाइड ऑफ देम सो दैट दे कंटिन्यू टू प्रोक्रिएट, दे कंटिन्यू टू यू नो यील्ड हार्वेस्ट आफ्टर देयर ओन काइंड। परमेश्वर पृथ्वी को बोल रहा है, और पृथ्वी पेड़ पौधे घास, पृथ्वी फलदार पौधे फूल वनस्पति सब चीज़ों को पैदा कर देती है। यहोवा पृथ्वी से बोलता है, उसने पृथ्वी पहले बनाई है, और पृथ्वी को आदेश देता है कि पृथ्वी तू सब कुछ पैदा कर, और पृथ्वी यहोवा के लिए सब कुछ पैदा करने लग जाती है, और पृथ्वी उसी समय इंस्टेंट में सब कुछ पैदा कर देती है। अब पढ़े इसका 20 वचन, जेनेसिस 1:20, एंड गॉड सेड लेट द वॉटर ब्रिंग फोर्थ अबंडेंटली मूविंग क्रीचर्स दैट हैथ लाइफ एंड द फाउल्स दैट मे फ्लाई अबव द अर्थ एंड ओपन फर्मामेंट ऑफ द हेवंस। अब प्रभु क्या कह रहा है, अब प्रभु बोल रहा है मायम से, मायम का मतलब होता है पानी, हेवन को कहा जाता है हाश्यमायम, अर्थात जहाँ जीवन के जल का दरिया है, हा शमायम, मायम मीन्स पानी। अब परमेश्वर मायम से बोल रहा है, ओशन से बोल रहा है, जिसको यहोवा ने पहले क्रिएट किया हुआ है। उनको क्या यहोवा आदेश दे रहा है कि तुम हर तरह के जलचर पैदा कर दो। पानियों ने वेल्स पैदा कर दी, बलूगा वेल्स पैदा कर दी, पानियों ने शार्क पैदा कर दी, पानियों ने हर तरह की करोड़ों किस्म की मछलियाँ पैदा कर दी, सभी प्रकार के सी क्रिएचर पानियों ने पैदा कर दिए, और फाउल्स ऑफ द एयर आकाश में उड़ने वाले परिंदे पैदा कर दिए। परमेश्वर पृथ्वी से बोला, परमेश्वर पानियों से बोला, और सृष्टि उत्पन्न हुई। अब एक और वचन पढ़ें, इसका ही जेनेसिस का 1:24, एंड गॉड सेड लेट द अर्थ ब्रिंग फोर्थ लिविंग क्रीचर। अब परमेश्वर फिर पृथ्वी से बोल रहा है, पहले पृथ्वी से बोला तो उसने पेड़ पौधे घास पात फल फूल ऑल वेजिटेशन पैदा कर दी, फिर परमेश्वर ने मायम से बोला पानियों से, लिविंग क्रीचर पानी के अंदर पैदा हो गए, आकाश के परिंदे पैदा हो गए। अब फिर परमेश्वर पृथ्वी से बोलता है जेनेसिस 1:24 में, एंड गॉड सेड लेट अर्थ ब्रिंग फोर्थ द लिविंग क्रीचर आफ्टर देयर आफ्टर हिज काइंड कैटल द क्रीपिंग थिंग एंड बीस्ट ऑफ द अर्थ आफ्टर इट्स काइंड एंड इट वॉज सो। यहोवा परमेश्वर क्या करता है, यहोवा परमेश्वर पृथ्वी से फिर वार्तालाप करता है, पृथ्वी को आदेश देता है, पृथ्वी से कहता है हर तरह के बिनैले जानवर, हर तरह के रींगने वाले पक्षी, हर तरह के रेप्टाइल, हर तरह के पशु,
पैदा कर। और पृथ्वी ने उसी समय यहोवा का आदेश माना। पृथ्वी ने सब कुछ पैदा कर दिया, देख रहे हैं आप। हालेलुया, थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड जीसस ऑफ नाज़रेथ। आप समझ रहे हैं यहोवा परमेश्वर के काम करने का पैटर्न क्या है। हालेलुया, परमेश्वर जेनेसिस 1:11 में पृथ्वी से सारी वनस्पति पैदा करने के लिए हुक्म देता है। जेनेसिस 1:20 में हर तरह के जलचरों को पैदा करने का और आकाश के परिंदों को पैदा करने का आदेश देता है, और पानी पैदा करते हैं। और फिर परमेश्वर पृथ्वी को हर तरह के जानवर, रींगने वाले हर नस्ल के जानवर पैदा करने के लिए कहता है। और क्या कहता है परमेश्वर? परमेश्वर 12 करता है। आपको मालूम 12 का मतलब क्या है? 12 का मतलब है परमेश्वर जमीन से कहता है और पानियों से कहता है। जमीन से कहता है पेड़ पौधे, फलदार पौधे, हर तरह की वनस्पति, घास फूस, हर तरह की चीज़ जमीन पैदा करे। फिर पानियों से कहता है हर तरह के समुद्री जीव, जितने किस्म की समुद्री जीवन है परमेश्वर यहोवा कहता पानियों में पैदा हो जाए, आकाश के परिंदे पैदा हो जाएं, वो पैदा हो जाते हैं। फिर यहोवा परमेश्वर पृथ्वी को कहता हर तरह के जानवर पैदा हो जाए, हर तरह के जानवर पैदा हो जाते हैं। यहोवा परमेश्वर क्या कहता है पृथ्वी से? यहोवा परमेश्वर 12 जब करता है, 12 का मतलब है कि ये चीज वहाँ से पैदा हो जाए, जिस स्रोत से चीज पैदा हुई है वही स्रोत के संग इसका जीवन अटैच हो, वो स्रोत इसके जीवन को सस्टेन करे, इसके जीवन को बना के रखे, और ये चीज दोबारा उसी में लौट जाए। हालेलुया, समझे आप जेनेसिस के कॉन्सेप्ट को, परमेश्वर के 12 को आप समझ रहे हैं? 12 का मतलब है परमेश्वर क्रिएट करता है पृथ्वी से, पानियों से, और जितनी चीज़ें उसमें से निकलती हैं वो उसी के द्वारा सस्टेन की जाती हैं, उनका जीवन उसी में है और वो उसी में वापस लौट जाती हैं। हालेलुया, तो अब मैं आपको आगे लेके जाता हूँ। What God spoke, what God wanted, it came out, it was created, because God's word has power, he does bara. Then God said to the source, you sustain it. And then God said, everything will go back to the source that created everything. Everything will return to the source. अब एक अद्भुत बात आपको बताना चाहता हूँ, सुनिए। जब यहोवा सृष्टि को उत्पन्न करता है तो यहोवा पृथ्वी को बोलता है, जमीन को आदेश देता है, जमीन पैदा करती है, और पानियों को आदेश देता है, पानी पैदा करते हैं। इसलिए मनुष्य का जीवन जमीन के, मनुष्य का नहीं, ये क्रिएशन, सुने ध्यान से, ये सृष्टि पृथ्वी के संग और पानी के संग जुड़ी हुई है। लेकिन उत्पत्ति की पुस्तक 1:26 में एक अद्भुत बात यहोवा परमेश्वर करता है। अब यहोवा परमेश्वर ने आकाश पृथ्वी सब कुछ रचा है पहले ही जेनेसिस 1:1 में। फिर यहोवा परमेश्वर ने पृथ्वी को भर दिया है हर प्रकार के जीवन से, जानवरों के भिन्न भिन्न जातियों के जीवन से, आकाश के पक्षियों के भिन्न भिन्न तरह के जीवन से, समुद्र के जीवों के भिन्न भिन्न तरह के जीवन से। ये तीन डोमेन हैं, तीन डोमेन में जीवन रहता है, पृथ्वी में, आकाश में परिंदे, पृथ्वी में जानवर, और पानियों के अंदर जलचर। ये इनकी हैबिटेशन है, यहोवा ने इनके हैबिटेट बनाए। यहोवा ने बोला पृथ्वी से और पानियों से और इन्हें पैदा किया। अब इनका जीवन पृथ्वी और पानी के संग जुड़ा है, पृथ्वी और पानी इन्हें जीवन देंगे, इन्हें जीवित रखेंगे। जब ये समाप्त होंगे तो पृथ्वी और पानी में दोबारा लौट जाएंगे। हालेलुया, सुन रहे हैं आप? अब देखें क्या काम अद्भुत करता है परमेश्वर। जेनेसिस 1:26, उत्पत्ति 1:26 में, अब सुन लीजिए ध्यान से यहोवा परमेश्वर का प्रिंसिपल। उसने जब कायनात को बनाया, उसने जमीन से बोला, पानियों से बोला, कायनात पैदा हो गई। लेकिन अब वो इंसान को बनाता है, आपको और मुझे बनाता है, हमारे माँ और बाप एडम और ईव को बनाता है। जब परमेश्वर एडम को बनाता है तो परमेश्वर जमीन से नहीं बोलता, परमेश्वर पानी से नहीं बोलता, परमेश्वर अपने आप से बोलता है। God spoke to himself when he was going to create man.
जेनेसिस 1:1, बहुत सारे लोग आर्ग्यू करते हैं, जेनेसिस 1:1 में लिखा है गॉड सेड लेट अस मेक मैन इन आवर इमेज एंड इन आवर लाइकनेस, तो लोग बोलते हैं कि यहोवा परमेश्वर एंजल से बोल रहा है। ये बिल्कुल एब्सर्ड थ्योरी है। दिस कैन नॉट बी प्रूवन बाय द होलिस्टिक काउंसिल ऑफ द वर्ड ऑफ द लॉर्ड। यू हैव टू स्टडी द एंटायर वर्ड ऑफ द लॉर्ड। गॉड इज नॉट स्पीकिंग टू द एंजल्स। वो कहता आओ हम मनुष्य को अपनी शक्ल और अपनी सूरत में बनाएं। यदि आप ये बात कहते हो कि वो एंजल्स को बोल रहा है कि आओ हम मनुष्य को बनाएं, दैट मीन्स मनुष्य यहोवा परमेश्वर के स्वरूप में थोड़ा बनाएं और थोड़ा स्वर्गदूतों के स्वरूप में बनाएं। ऐसा नहीं है। यहोवा पिता, यहोवा पुत्र और यहोवा पवित्र आत्मा आपस में कौंसल करते हैं। हालेलुया। यहोवा अपने आप से बात करता है क्योंकि वो इंसान को, एडम को बनाने जा रहा है। मनुष्य यहोवा में से निकला है। बहुत सारे लोग सिखाते हैं ना, गाया प्रिंसिपल है, गाया टीचिंग है कि जमीन से आया है, सब जमीन में जुड़ा है। अभी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। जब उसने इंसान को बनाया, उसने अपने आप से बोला। जब उसने कायनात को बनाया, उसने जमीन से बोला, पानियों से बोला। वो जमीन से निकले, पानियों से निकले। जमीन और पानी उन्हें सस्टेन करता है। जमीन और पानी से उनका जीवन कायम रहेगा और वो जमीन और पानी में लौट जाएंगे। लेकिन मनुष्य को क्या कहा यहोवा ने? यहोवा ने कहा लेट अस मेक मैन, हम मनुष्य को बनाएं अपने स्वरूप और अपनी समानता में। हिब्रू वर्ड इज जलेम एंड डुमूत, शक्ल में और सूरत में मनुष्य को बनाएं। उसने क्रिएशन में से नहीं निकाला एडम को, उसने क्रिएशन को नहीं बोला एडम को पैदा कर दे, जमीन को नहीं बोला एडम को पैदा कर दे। उसने अपने आप से कहा, हालेलुया, क्या कहा? लेट अस मेक मैन। यहां पे अगर आप पढ़ेंगे जेनेसिस 1:1 को अगर आप पढ़ेंगे और जेनेसिस 2:7 को आप पढ़ेंगे, तीन वर्ड हिब्रू के मिलेंगे आपको। एक वर्ड है बारा, दूसरा वर्ड है असाह, तीसरा वर्ड है यत्सार। इंसान को बनाने में तीन डिमेंशंस हैं, बारा, असाह एंड यत्सार। तो प्रभु क्या कहता है? आओ हम मनुष्य को अपने स्वरूप और अपनी समानता में बनाएं। परमेश्वर ने मिट्टी को लिया, अब सुनिएगा ध्यान से, परमेश्वर ने भूमि की डर्ट को लिया, उसे गूंधा, उससे एक स्टैच्यू तैयार किया। लेकिन परमेश्वर ने हमारा मिट्टी से क्या बनाया है? केवल ये बॉडी बनाई है। इसलिए ये बॉडी कहाँ चली जाती है? वापस मिट्टी में चली जाती है। लेकिन हमारा संपूर्ण वजूद मिट्टी का नहीं है। वचन में लिखा है यहोवा परमेश्वर ने मिट्टी के पुतले के नथनों में ही ब्लू हिज ब्रेथ, जिसके लिए हिब्रू वर्ड है नशेमा खायम, खाई या खायम जीवन होता है। और यहोवा का जीवन है प्लूरल लाइफ, प्लूरल लाइफ। ही ब्लू हिज ब्रेथ फ्रॉम हियर इनटू द नॉसल्स ऑफ द स्टैच्यू ऑफ क्ले, उस मिट्टी के पुतले में यहाँ से होके कहाँ चला गया? इधर जीवन चला गया। निशेमा खाई, खायम, परमेश्वर की रोशनी, परमेश्वर के वजूद का अंश, परमेश्वर की सांस का हिस्सा। आपको मालूम आदम को पहला सांस लेना किसने सिखाया? उसके सृजनहार यहोवा ने। आदम ने जो पहला सांस लिया वो उसके सृजनहार यहोवा का था। और लिखा है ही बिकेम अ लिविंग सोल, जिंदा जान हो गया। वो पहले सोल था जब उसने बना उसके अंदर, लेकिन व्हेन ही ब्लू नशेमा खयम ही बिकेम ए लिविंग सोल। पहले सोल जैसे जानवरों के अंदर था, वैसे आदम के अंदर भी आ गया। बट ही ब्लू हिज ब्रेथ, सांस डाला उसके फेफड़े, उसका हार्ट बीट करने लगा, उसकी आंखों में रोशनी आई, आंखें खुली एंड ही सॉ हिज क्रिएटर। अब एडम का एक हिस्सा डर्ट से बना है, मिट्टी से बना है, वो मिट्टी में लौट जाता है। वो मिट्टी से निकला, मिट्टी से बनाया गया। क्या कहा यहोवा ने बारा के लिए? यहोवा कहता है जिस सोर्स से ये बना है वही सोर्स में से, मैं यहोवा बोलता है, उस सोर्स में से वो चीज़ निकलती है, वही सोर्स उस चीज़ को कायम रखता है, सस्टेन करता है, और वो चीज़ समाप्त होके उसी सोर्स में विलीन हो जाती है। तो शरीर मिट्टी से निकला है, ये मिट्टी के अंदर चला जाता है,
लेकिन मेरी आत्मा यहोवा से आई है। आत्मा किधर जाती है? यहोवा के पास। हालेलुया। आपको मालूम? हालेलुया। मेरी बॉडी जो देह है ये मिट्टी से है, फ्रॉम द अर्थ, और ये सस्टेन होती है जो ज़मीन से निकलता है। इस ज़मीन से निकलता है साग पात, सब्जियां, फल फूल, पौधे, वो मैं खाता हूँ, उससे मेरी बॉडी सस्टेन होती है। लेकिन आपकी आत्मा कैसे सस्टेन होती है? आपकी आत्मा को नया, आपकी आत्मा को, अभी मैं वो बात बाद में करूँगा, आपकी आत्मा को ये चाहिए। मैं डेक्स बाइबल की बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं बता रहा हूँ आपकी आत्मा को यहोवा का जीवित कलाम चाहिए। वट विल सस्टेन योर स्पिरिट? यीशु मसीह कहते हैं मनुष्य रोटी ही से जीवित नहीं रहता, वरन उन शब्दों से जीवित रहता है जो यहोवा के मुंह से निकलते हैं। भाई और बहनों, अब हमें यहोवा के मुंह से निकलने वाले वचन चाहिए। हमें इंसान की थियोलॉजी नहीं चाहिए, इंसान का हर्मेनुटिक्स नहीं चाहिए, इंसान की जो किसी ऑर्गेनाइजेशन ने बनाई है ना टीचिंग जो आती है किताबें, वो नहीं चाहिए हमें। वो अच्छी होंगी, ये नहीं मैं कह रहा वो बुरी होंगी, लेकिन हमें चाहिए जीवित रहने के लिए यहोवा के मुंह से निकलने वाला वचन। वो हमें सस्टेन करेगा। जो यहोवा परमेश्वर के मुंह में से निकलता है वो आपकी और मेरी स्पिरिट को सस्टेन करेगा, क्योंकि मेरी स्पिरिट का सोर्स इज गॉड, मेरी बॉडी का सोर्स है अर्थ। अर्थ सस्टेन्स माय बॉडी एंड बॉडी गोज बैक टू द अर्थ, बट माय स्पिरिट केम फ्रॉम गॉड, सो माय स्पिरिट हैज टू बी सस्टेन्ड बाय गॉड कंटिन्यूअली। हालेलुया। हालेलुया। जरा सोचें, आप कल्पना करें, पौधे जो हैं, वनस्पति जो है, इनका जीवन है, ये पृथ्वी से निकले हैं और पृथ्वी ने सस्टेन करती है ज़मीन। एक पौधा ज़मीन में लगा है, जरा कल्पना करें, पौधा ज़मीन से कहता है ओहो मुझे अपनी, मेरी अपनी भी इंडिपेंडेंट लाइफ है, मुझे अपना स्पेस चाहिए, मैं तुम्हारे बीच में नहीं गड़ा रह सकता, आई एम पुलिंग आउट ऑफ यू, मुझे आज़ादी चाहिए, मैं तुम्हारे में से निकल के बाहर जा रहा हूँ। जरा सोचे, वो स्रोत, जिस स्रोत से पौधा पैदा हुआ है, यहोवा ने पृथ्वी को कहा है पौधे पैदा करो, पृथ्वी ने पैदा कर दिए, फिर यहोवा ने कहा अब ये तेरे में सस्टेन रहेंगे, तू सोर्स है, तुझसे जीवन मिलेगा, भोजन मिलेगा, तुझ में सस्टेन रहेंगे और तुझ में विलीन हो जाएंगे। तो अब मान लो एक पौधा इंडिपेंडेंट जीवन चाहता है, वो पृथ्वी को कहता है मुझे तुम्हारी गुलामी नहीं चाहिए, मैं तुम्हें, तुम्हारे में बना नहीं रहना चाहता, आई एम पुलिंग आउट। जरा सोचें, यदि वो पौधा ज़मीन में से अपने आप को पुल आउट कर लेगा तो क्या होगा? एक पौधा अपने आप को ज़मीन में से निकाल लेता है अपनी स्वतंत्र इच्छा इस्तेमाल करके, कहता मैं इंडिपेंडेंट जीऊँगा। जैसे ज़मीन से निकलता उसकी जड़ें बाहर आती है, सूर्य की भीषण गर्मी उसे मार देती है। पौधे का कोई जीवन नहीं है पृथ्वी के बगैर, पौधा अपने आप को स्वयं सस्टेन नहीं कर सकता। हालेलुया। पौधा बाहर निकलेगा, मर जाएगा। आप अपने आप को स्वयं सस्टेन नहीं कर सकते। आपको मालूम प्रभु ने एडम से क्या कहा? प्रभु ने एडम से यही बात कही। प्रभु ने कहा इफ यू वांट टू पुल आउट यू आर गोना डाई। एडम ने बोला आई वांट टू पुल आउट, मुझे एक और स्रोत रिसोर्स मिल गया, मुझे एक और रिसोर्स से अपनी ज़रूरत पूरी करनी है, जो मेरी आँखों को देखने के लिए भला है, खाने के लिए बढ़िया है और बुद्धि देगा। आँखों की अभिलाषा, शरीर की वासना और जीविका का घमंड, ये तीन चीज़ें उस ट्री ने पैदा की ईव के अंदर। जब हवा ने उसे देखा, वृक्ष को, देखने के लिए बढ़िया, आँखों की अभिलाषा, खाने के लिए मनोहर, शरीर की अभिलाषा और बुद्धि देगा, घमंड, तीन चीज़ें पैदा हुई, आँखों की अभिलाषा, शरीर की अभिलाषा और प्राइड। ये तीन चीज़ें यूहन्ना अपनी पत्री में लिखता है। ये तीन चीज़ों में शैतान दुनिया को जमाता है, शरीर की अभिलाषा, आँखों की वासना और प्राइड।
हालेलुया। प्रभु ने एडम से कहा था तू जिस दिन खाएगा मर जाएगा, तू मेरे से पुल आउट करेगा, यू द डे यू डू इट यू विल डाई। अब जब एडम और हवा ने फल खाया तो क्या हुआ, उनकी बॉडी नहीं मरी, मालूम आपको, देयर बॉडीज डिडंट डाई। एडम की बॉडी 930 इयर्स के बाद मरी। आपको मालूम क्यों, क्योंकि एडम की बॉडी का स्रोत डायरेक्ट यहोवा नहीं था, एडम की बॉडी जमीन से ली गई है, लेकिन एडम की स्पिरिट यहोवा से थी। एडम की स्पिरिट एडम को छोड़ गई, ही डाइड स्पिरिचुअली इंस्टेंटेनियसली। उसने कहा था डे यू ईट यू विल डाई। एडम के अंदर दो जीवन थे, एक बायोस और दूसरा जोए। मैं आपको बताता हूं न्यू टेस्टामेंट में दो जीवन है, एक बायोस है शारीरिक जीवन और एक है जोए एवरलास्टिंग लाइफ, जो पृथ्वी के संग उसका जीवन कनेक्ट था, समझ रहे हैं आप, और एक यहोवा के संग उसका जीवन कनेक्ट था। वो मर गया, स्पिरिट मर गया, उसका मर गया अर्थात यहोवा परमेश्वर से एलियनेट हो गया। हालेलुया। इफ यू रीड इफिशियंस चैप्टर नंबर 2 वर्स नंबर 1, इफिशियंस चैप्टर नंबर 2 वर्स नंबर 1, पॉल राइट्स टू द चर्च एट एफेसस एंड सेज, यू हु वर डेड इन योर सिंस एंड ट्रेसपासेस ही हैज मेड यू अलाइव through the blood on the cross, and you who were far away he has wrought nigh, having reconciled you through the blood on the cross to God your creator. Hallelujah. इफिसियों 2:1 में लिखा, तुम जो पाप में और अपराधों में मुर्दा थे। Hallelujah. ये मौत हमें आदम से मिली है, अनुवांशिकता में बच्चा पैदा होते ही आत्मिक रीति से मरा हुआ है। यूहन्ना 10:10 में क्या कहते हैं यीशु मसीह, यीशु मसीह कहते हैं मैं आया हूं इसलिए कि तुम्हें जीवन मिले और तुम्हें चोखा जीवन मिले। ये कौन सा जीवन है, ये जोए है, गॉड काइंड लाइफ। बायोस है वो जीवन जो हमें हमारी मां की कोख से मिला है, बायोलॉजिकल लाइफ, और एक है जोए काइंड लाइफ। हालेलुया, हालेलुया। हम परमेश्वर से हैं, हमें परमेश्वर सस्टेन करेगा। यदि परमेश्वर में हम नहीं तो हम मर जाएंगे। आपके जीवन का आधार परमेश्वर है। अब आपका जो शरीर है, आपके शरीर की जरूरतों को पूरा करने के लिए आपको संसार के काम करने पड़ते हैं, नौकरी करनी पड़ती है, बिजनेस करना पड़ता है, अपनी लाइवलीहुड के लिए आपको यत्न करने पड़ते हैं, लेकिन आप एक स्पिरिट बीइंग हो, आप एक स्पिरिट, यू आर ए स्पिरिट बीइंग, you are not a human being, this is a lie that has been shoveled down your throat and you believed the lie that you are a human being, you are a spirit being. Hallelujah. jab aap yeshu masih ko grahan karte ho, yeshu masih aapke jeevan mein aata hai, yeshu masih apne lahu se aapko dhota hai, yeshu masih pavitra atma ki nadi bahata hai aapke andar, aur parmeshwar ke kalam ka beej aapke andar jata hai aur wo fertilize hota hai pavitra atma ke dwara aur aapki atma naya janam pati hai. jab aap naya janam pate ho, yeshu masih mein naye sire se janmte ho, to purani cheeze beet gayi, dekho wo sab nayi ho gayi hain. aap brand new creation ho, ek nayi srishti ho, aur aapko सस्टेन करता है परमेश्वर, आपका सोर्स है परमेश्वर। हालेलुया। मेरे जीवन का सोर्स यहोवा है, मेरे जीवन की ढाल यहोवा है। हालेलुया। मेरे जीवन का आधार यहोवा परमेश्वर है। हालेलुया, हालेलुया। अब एडम का स्रोत कौन है, यहोवा है। मेरा और आपकी लाइफ लाइन यहोवा परमेश्वर है, यीशु मसीह का खून है आपकी और मेरी लाइफ लाइन, और यहोवा परमेश्वर का जीवित वचन हमारी रोटी है। हालेलुया। यहोवा परमेश्वर ने अपने वजूद में से एडम को बनाया है, उसका एक पार्ट पृथ्वी का है। मैंने आपको बताया कि हिब्रू में एडम का नाम है अलेफ दलेथ मेम, अलेफ इज गॉड, दलेथ मेम इज दामा विच मीन्स ब्लड, जमीन जमीनी और उसके आगे आसमानी स्वर्गीय यहोवा, दोनों के मिलाप से एडम बना है। हालेलुया। लेकिन एडम का जीवन का स्रोत यहोवा है, पृथ्वी नहीं है। पृथ्वी से तो बॉडी बनी है, लेकिन जो लाइफ लाइन है वो यहोवा है। यहोवा ने कहा
जब तक मुझ में से खाओगे जीवित रहोगे, जब अंधकार की सामर्थ्य में से जाके खाओगे तो मर जाओगे। तो एडम मर गया, उसी क्षण मर गया। हालेलुया। आपको मालूम यहोवा ने एडम को अपने आप में से निकाल के बनाया और यहोवा ने एडम को अपने लिए बनाया। आप यहोवा के लिए बनाए गए हो। आप अपनी लाइफ का पर्पस तभी डिस्कवर करते हो जब आप परमेश्वर को जानते हो। जब आप परमेश्वर को जान जाते हो, परमेश्वर की हजूरी को समझ जाते हो, परमेश्वर से आपकी मुलाकात होती है, आप अपनी डिस्कवरी करते हो कि आप कौन हो। परमेश्वर के बाहर आप अपने आप को नहीं समझ पाते। आपकी रियल आइडेंटिटी इज बैरिड इन गॉड, इट इज हिडन इन गॉड। व्हेन यू फाइंड हिम, यू फाइंड हु यू आर। हालेलुया। परमेश्वर ने एडम को अपने में से बनाया और परमेश्वर ने एडम को कैसे बनाया? अपने जैसा बनाया। हालेलुया। गॉड मेड ए रेप्लिका जस्ट लाइक हिम इन हिज लाइकनेस एंड इन हिज सिमिलिट्यूड। अब आप पढ़ेंगे एडम को जब क्रिएट किया यहोवा ने, आपको मालूम जब परमेश्वर कुछ क्रिएट करते थे जेनेसिस 1:1 में, परमेश्वर देखते थे और कहते थे इट इज़ गुड, इट इज़ गुड, इट इज़ गुड। लेकिन जब परमेश्वर ने एडम को अकेला देखा, परमेश्वर ने कहा इट इज़ नॉट गुड, इट इज़ नॉट गुड। और दूसरी बार परमेश्वर ने, आपको मालूम, ये नहीं बोला इट इज़ गुड, जब परमेश्वर ने फर्मामेंट बनाया ऊपर, सेकेंड हेवन, जिसमें आज प्रधानताएं, हुकूमतें, इख्तियार और स्पिरिचुअल विकेडनेस की फौजें रहती हैं। फर्मामेंट, वहाँ पानी होता था, जो नूह के समय, फ्लड के समय सारा नीचे आ गया, वो जगह शैतान ने अक्यूपाई की है। प्रभु ने उसको नहीं कहा था अच्छा है, और प्रभु ने ये कहा एडम को देख के, इट इज़ नॉट गुड फॉर मैन टू बी अलोन। तो परमेश्वर ने जो कुछ जानवर, विनैले, पशु सब कुछ बनाए, यहोवा उनको एडम के पास लाया और एडम ने उनको नाम दिया। अब मैं एक विशेष वचन बताता हूँ आपको, जेनेसिस चैप्टर नंबर 2 में चले, उत्पत्ति 2 अध्याय में, यहाँ पे देखें, जब परमेश्वर ने बना दिया सब कुछ, और जेनेसिस 2:7 में वो वर्ड आप देख लीजिएगा, 12, दूसरा वर्ड है यत्सार, तीसरा वर्ड है आसा, ये तीनों वर्ड इन्वॉल्व हुए एडम को बनाने के लिए। तो खैर मैं अभी आगे चला गया हूँ, तो मैं आपको ये देता हूँ वर्स नंबर 20, जेनेसिस 2:20, एडम गेव नेम्स टू ऑल कैटल एंड टू द फाउल्स ऑफ द एयर एंड टू एवरी बीस्ट ऑफ द फील्ड, बट फॉर एडम देयर वाज नॉट फाउंड एन हेल्प टू मीट हिम। सारे जानवर एडम के पास आए, एडम इतना ब्रिलियंट था, इतना सुपर डुपर इंटेलिजेंट था कि उसने मिलियंस ऑफ मिलियन स्पीशीज को नाम दे दिए। यदि आपके घर में 5-6 बच्चे पैदा हो जाए ना इकट्ठे, तो आपको प्रॉब्लम हो जाएगी उनको नाम देने में। जस्ट इमेजिन हाउ ब्रिलियंट एडम वॉज, पाप रहित आदम, कितना बुद्धि से भरा, ज्योति से भरा, ज्ञान से भरा, प्रकाश से भरा, इंटेलिजेंट क्रिएचर था। उसने सभी जानवरों को नाम दिए और क्या लिखा है, बट फॉर एडम देयर वॉज नॉट फाउंड एन हेल्पमेट। आदम उन जानवरों को क्या कर रहा था, नाम दे रहा था, लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है बट फॉर हिम वॉज नॉट फाउंड, उसके लिए मिला नहीं कोई उपयुक्त सहायक। ये जो वर्ड है ना फाउंड हिब्रू में, ये इस चीज की ओर इशारा कर रहा है कि आदम कुछ ढूंढ रहा है, उसे मालूम नहीं वो क्या ढूंढ रहा है। यहोवा की क्रिएशन को देख रहा है, नाम दे रहा है, पर किसी को ढूंढ रहा है जो उसे मिला नहीं। जो कुछ यहोवा ने क्रिएट किया उसमें एडम को वो मिला नहीं है। यहाँ पे लिखा बट देयर वॉज नॉट फाउंड, दैट मीन्स एडम इज सर्चिंग, कुछ ढूंढ रहा है एडम, उसे मालूम नहीं क्या, पर वो ढूंढ रहा है। तो क्या लिखा यहाँ पे आगे 21 वचन में, जब एडम ढूंढ रहा है उसे नहीं मिला, तो 21 वचन पढ़े, एंड द लॉर्ड गॉड कॉज डीप स्लीप टू फॉल अपॉन एडम एंड ही स्लेप्ट। यहोवा ने आदम के ऊपर गहरी सांस, नींद भेजी। टार डामा हिब्रू वर्ड है, टार डामा, H8639 हिब्रू लेक्सिकन में, H8639 टार डामा, जिसका मतलब होता है इंसान मेहनत बहुत करे और बहुत खाना दबा के खाए, जब उसे लथार्जी हो जाती है, गहरी नींद आती है। ललित भाई सुन रहे हैं तो वो समझेंगे इस बात को, जब ललित भाई अपना फेवरेट खाना खाते हैं और सो जाते हैं। तार दमा, गहरी नींद सो गया,
गहरी नींद, लथार्जिक स्लीप, डीप स्लीप। और यहाँ पे एक और वर्ड यूज़ किया है हिब्रू में सोने के लिए, सो गया गहरी नींद, सो गया गहरी नींद। पहला वर्ड है तारदामा, दूसरा वर्ड है यशान। तारदामा भी स्लीप है, बहुत डीप स्लंबर है, लेकिन यशान H3462 दूसरा वर्ड है जो यहाँ पे यूज किया गया है नींद के लिए। यशान स्लीप, अर्थात आदम अंदर से भी सो गया और बाहर से भी सो गया। एनेस्थीसिया दिया उसे यहोवा ने। जब ऑपरेशन किया जाता है तो इंसान को सुला दिया जाता है एनेस्थीसिया देके। एडम का ऑपरेशन होने वाला है, हालेलुया। क्या करता है यहोवा परमेश्वर, हालेलुया। दो अध्याय के 21 वचन 22 वचन को पढ़ें, यहोवा परमेश्वर क्या करता है। यहाँ पे लिखा है एडम को गहरी नींद देता है, और क्या लिखा है, स्लीप एंड ही टुक वन ऑफ हिज रिब्स। यहोवा ने एडम की पसली निकाल ली। हिब्रू वर्ड है टेस्ला, टेस्ला सुना होगा ना आप, एक कंपनी है यूएस में एनर्जी की, टेस्ला, यहीं से वर्ड लिया उन्होंने टेस्ला। टेस्ला हिब्रू वर्ड है H6763। टेस्ला का मतलब होता है एक बीम, जैसे रोशनी का बीम, प्लैंक, चेम्बर, कॉर्नर, लीफ। लेकिन अगर आप डीप रिसर्च में जाएंगे, टेस्ला है डीएनए, एडम की पसली अर्थात एडम का डीएनए निकाला यहोवा ने, और एडम में से उसने एक अद्भुत स्त्री को रच दिया। हालेलुया। एडम ढूंढ रहा था, फॉर हिम वॉज नॉट फाउंड एनी सुटेबल हेल्पमेट, उसके लिए मिला नहीं उपयुक्त सहायक, वो ढूंढ रहा था। जब वो सो गया, यहोवा ने उसे एनेस्थीसिया दिया, यहोवा ने उसको ऑपरेशन किया, उसके डीएनए से, उसकी रिब से ब्यूटीफुल औरत बना दी यहोवा ने। आपको मालूम, यहाँ से एक लोग फॉल्स टीचिंग दे रहे हैं अमेरिका में, वो ये सिखाते हैं दैट गॉड इज एंड्रोजनस। एंड्रोजनस का मतलब गॉड इज बोथ मेल एंड फीमेल। जैसे कई रिलीजन के अंदर कॉन्सेप्ट है मेल एंड फीमेल, पार्टली मेल पार्टली फीमेल। सो दिस इज गिविंग राइज टू ट्रांसजेंडरिज्म एंड बायसेक्सुअलिज्म, दिस फॉल्स डॉक्ट्रिन। गॉड इज नॉट एंड्रोजनस। दे से इनसाइड एडम ही ईव वाज ऑलरेडी हिडन। दैट्स नॉट व्हाट द वर्ड सेज। वर्ड सेज गॉड सिंपली टुक द रिब, गॉड सिंपली टुक हिज डीएनए एंड ही क्रिएटेड। यहां पे लिखा है ही टुक टेकन द रिब, ही मेड ए वुमन। हालेलुया। गॉड इज नॉट एंड्रोजनस, दैट्स अ फॉल्स टीचिंग। मुझे नहीं मालूम आपने कभी सुना होगा इसके विषय में, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं। तो एडम उठता है एंड ही सीज अ न्यू क्रीचर। इमीडिएटली एडम कनेक्टेड, क्योंकि वो एडम का डीएनए था। वो जो डीएनए था वो कनेक्ट हो गया एडम के साथ, क्योंकि वो एडम के डीएनए से थी। इमीडिएटली कनेक्ट होगी एडम के साथ वो। हालेलुया। शादी स्त्री और पुरुष की है। गॉड क्रिएटेड एडम एंड ईव, गॉड नेवर क्रिएटेड एडम एंड स्टीव। मैरिज स्त्री पुरुष के बीच में है, मैरिज स्त्री और जानवरों के बीच में भी नहीं है। एडम जानवरों को नाम दे रहा है, ढूंढ रहा है, लेकिन उसे मिला नहीं। तो मैरिज पुरुष पुरुष के बीच में नहीं, स्त्री पुरुष के बीच में है। हालेलुया। और एडम इमीडिएटली कनेक्ट हो गया ईव के साथ। यहोवा ने उनकी वेडिंग करवाई गार्डन ऑफ ईडन में। मैरिज शादी यहोवा का आइडिया है। हालेलुया। टू फुलफिल हिज पर्पस, यहोवा ने एडम को अपने में से बनाया। और दूसरी बात मैं आपको बता रहा हूँ, यहोवा ने एडम को अपने जैसा बनाया, अपने लिए भी बनाया, मैं बात करूँगा बाद में, लेकिन अपने जैसा बनाया। एडम को यहोवा ने अपने में से निकाला और ईव को यहोवा ने एडम में से निकाला। भेद समझिएगा। एडम को यहोवा ने अपने में से निकाला। ही स्पोक टू हिमसेल्फ, ही सेड लेट अस मेक मैन इन आवर ओन इमेज एंड इन आवर ओन लाइकनेस, बट वुमन ही क्रिएटेड आउट ऑफ मैन। देयरफॉर वुमन इज क्रिएटेड टू बी अ कंपैटिबल कंपेनियन फॉर द मैन। वुमन इज डिजाइंड टू बी अंडर द विंग्स ऑफ मैन। ये जो फेमिनिज्म की चल रही है ना मूव अमेरिका में, दूसरे देशों में, फेमिनिज्म जो सूडो इक्वालिटी की बात करते हैं, दैट इज नॉट डिवाइन थिंग। बाइबल सेज वुमन इज अ वीकर वेसल, शी इज अ जेंटलर वेसल। वीकर का मतलब इनहेरेंट वीकनेस नहीं, वीकर का मतलब है शी इज अ डेलिकेट वेसल एंड मैन हैज टू टेक केयर।
of woman and she has to dwell under the wings of man because she came out of the man. तो देखें आप, जब आप शादी करते हैं अपने बेटों के लिए, अपनी बेटियों के लिए आप मैच देखने जाते, तो क्या देखते हैं आप? लोग घर बार देखते हैं जाके, कितना बड़ा घर है उसका, फिर लड़के का बायो देखते हैं, क्या बायो डाटा है उसका, फिर उसकी बॉडी को देखते हैं, डील डॉल को देखते हैं, लेकिन आपको देखना, आपको मालूम क्या है कि डिवाइन कनेक्टिविटी है या नहीं, वो DNA मैच कर रहा है या नहीं, आपको पहली साइट में पता लग जाएगा अगर आप आत्मिक व्यक्ति हैं कि इन दोनों का बॉन्ड है या नहीं है. ये दिस इज समथिंग डिवाइन. एडम वॉज सर्चिंग बट ही हैडंट फाउंड, बट द मोमेंट गॉड क्रिएटेड द वुमन इमीडिएटली ही कनेक्टेड बिकॉज शी वॉज टेकन आउट ऑफ हिम. So it is like when you look for a boy for your girl or you look for a girl for your boy and you see that match in an instant in your spirit you will come to know that they are created by God to dwell together. Tab wo vaada pura hoga jinko khuda ne joda hai. Hallelujah. If God brings you together then only God fights for your marriage. Hallelujah. Thank you Jesus. तो परमेश्वर ने हमें अपने वजूद में से बनाया है और परमेश्वर ने हमें अपने जैसा बनाया है. हालेलुया. मैं इस पर और बात करूँगा फिर किसी समय, विल गो इवन लिटिल बिट डीपर. परमेश्वर ने हमें अपने जैसा बनाया और परमेश्वर ने हमें अपने लिए बनाया, इस विषय पे हम फिर बात करेंगे. अभी मैं चाहता हूँ हम सब प्रार्थना करें. आप सभी अपने अपने जीवन के लिए प्रार्थना करें. हालेलुया. अपनी आँखें बंद करें. स्वर्गीय पिता, हम आपका धन्यवाद देते हैं प्रभु, आप ही हमें सस्टेन कर सकते हो. हालेलुया. हमारी जान आप में तसल्ली पा सकती है. दुनिया के पीछे भागें, दुनिया की दौलत इकट्ठी करें, बंगलाज इकट्ठे करें, एक घर और, एक घर और, थोड़ी और रियल एस्टेट, थोड़ा और नया बिजनेस, थोड़ा और पैसा, थोड़ी और इन्वेस्टमेंट, थोड़ी इक्विटी में, म्यूचुअल फंड में, थोड़ा और ये करें, थोड़ा वो करें. कभी भी इंसान को सच्ची तसल्ली नहीं मिलती है जितना भी भाग ले. लेकिन खुदावंद, हमें सच्ची तसल्ली तुझ में मिलती है क्योंकि तूने अपने वजूद में से हमें बनाया. यू स्पोक टू योर सेल्फ व्हेन यू क्रिएटेड अस. यू डिड नॉट स्पीक टू द अर्थ, यू डिड नॉट स्पीक टू द वाटर्स, यू स्पोक टू योर सेल्फ. सो इन यू वी फाइंड अ पर्पज एंड मीनिंग. वी आर क्रिएटेड आउट ऑफ यू एंड वी आर सस्टेन्ड बाय यू एंड वी रिटर्न टू यू लॉर्ड जीसस. हालेलुया. टीच योर पीपल दीज डीप ट्रूथ्स ताकि संसार के पीछे ना दौड़ते रहे, तेरे पीछे दौड़े. मैं तेरा लव इनमें से एक एक के ऊपर छिड़कता हूँ. जितने लोग खुदावन इस समय मौजूद हैं, खुदावन ऑनलाइन है, बहुत सारे लोग खुदावन घरों में LED लगा के देख रहे हैं, बहुत सारे लोग शेयर कर रहे हैं, खुदा इन सबको तेरे लव के साए के नीचे लाता हूँ. तू ही हमारे जीवन का आधार है. तुझी में खुदावंद हमारी जान शादमान होती है. तुझी में हम सच्ची तसल्ली और सच्ची शांति पाते हैं खुदावंद. तेरे हाथों में अपना जीवन सौंपते हैं जिंदा खुदावंद. हालेलुया. तेरे कलाम की गहराई में हमें लेके चल खुदावंद. पवित्र जीवन तेरे लिए जिएं, तेरी गवाही बने, तेरी ज्योति को जगत में फैलाएं खुदावंद. ऐसा अनुग्रह हमारे जीवन पर करें. यीशु मसीह, आपके अद्भुत और जलाली नाम में ये प्रार्थना हम मांगते हैं. आमीन. आमीन. हालेलुया. अब सबको जय मसीह की. अर्ली मॉर्निंग हम प्रार्थना करेंगे एंड आई विल सी यू अर्ली मॉर्निंग. सबको जय मसीह की. कल फास्टिंग के लिए तैयार हो जाइए, जो लोग रखना चाहते हैं 24 आवर्स फास्टिंग. हालेलुया. जय यीशु मसीह की.